आने वाले 21 दिन हर नागरिक के लिए, हर परिवार के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। हेल्थ एक्सपर्ट्स की माने तो कोरोना वायरस की संक्रमण साइकिल तोड़ने के लिए कम से कम 21 दिन का समय बहुत अहम है। पूरी दुनिया इस वक्त कोरोना के कहर का सामना कर रही है। हर रोज नए मामले संक्रमण के सामने आ रहे हैं। दुनिया भर में इस वायरस से लगभग 18,000 मौतें हो चुकी हैं। वहीं लगभग 4 लाख लोग कोरोना वायरस से संक्रमित हैं। इस सब के बीच अच्छी खबर ये है कि 1 लाख लोग कोरोना को मात दे चुके हैं। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना की इस चेन को तोड़ने के लिए संपूर्ण देश को लॉकडाउन कर दिया है। विषम परिस्थितियों में ही आप घर से बाहर निकल सकते हैं। ऐसे में ये बताना जरूरी है कि आखिर घर पर बैठे आप कैसे पता लगाएंगे कि कौन कोरोना से संक्रमित है। ऐसे बताया जा रहा है कि सूखी खांसी के साथ तेज बुखार कोरोना संक्रमण का लक्षण है, लेकिन इसके साथ ही कुछ महत्वपूर्ण बातें भी आप इसके संक्रमण को लेकर जान लें। जैसे जैसे कोरोना का प्रकोप बढ़ रहा है, इसके दूसरे लक्षण भी सामने आ रहे हैं। सबसे पहला लक्षण है बुखार। शुरुआत में कोरोना वायरस संक्रमण के लिए पहले बुखार को ही लक्षण बताया जा रहा था। अब दूसरे लक्षण भी सामने आ रहे हैं। ये 2 से 14 दिन के बीच कभी भी सामने आ सकते हैं। इसके लिए जरूरी है कि आप अपने शरीर का टेम्परेचर मापते रहें। आपको बता दें कि शरीर का औसत तापमान 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। तापमान सुबह की बजाय दोपहर या शाम में मापें। इसका दूसरा लक्षण है खांसी। सामान्य खांसी नहीं, बल्कि सूखी खांसी। इसका मतलब है कि आपकी श्वास नली में सूजन है। सिर्फ गला साफ करने के लिए खांसी इसका लक्षण नहीं है। इसका लक्षण तभी है जब आपको सूखी खांसी हो। नंबर 3, सांस लेने में परेशानी कोरोना वायरस का तीसरा सबसे महत्वपूर्ण लक्षण है। आपको लगे कि गहरी सांस नहीं ले पा रहे हैं, सीने में तनाव लगे, तो आप संक्रमित हो सकते हैं। ऐसे में आप एक बार डॉक्टर से परामर्श जरूर लें। नंबर 4, पाचन की समस्या, सिर दर्द और शरीर दर्द करना, थकान भी इसके लक्षण हैं। डायबिटिक, अस्थमा भी है तो कोरोना का जोखिम और बढ़ जाता है। कोरोना के सर्किल को तोड़ना है तो हमें घरों में कैद रहना होगा। इसलिए सरकार के द्वारा बताए गए नियमों का पालन करें और अपना और अपने परिवार का ध्यान रखें। याद रहे, हमें कोरोना को हराना है। एशिया नेट न्यूज़ हिंदी की रिपोर्ट।